अस्सलाम वालेकुम। आज हमारे पास ये 18 मॉडल GLI गाड़ी आई है। तो इसकी गैस का इशू था। तो ये आप देख सकते हैं माशाल्लाह शफीक ऑटो कंप्यूटराइज इलेक्ट्रिशियन एंड कार इसी पे रश लग चुका है। तो हमारे पास है इंशाल्लाह गारंटी के साथ आपकी गाड़ी का काम करके देंगे। ये GLI में हमने ड्यूड कंप्रेसर लगाया है आर्टिशन करके। देख सकते हैं माशाल्लाह बेहतरीन बैकअप गाड़ी दे रही है। ये ड्यूड काबली दाना लगाया है, डिस्चार्ज पैप ड्यूड काबली दाना लगाया हमने। अगर हमारे पास आएँ, बायो में नंबर दिया गया है हमारा, इंशाल्लाह कांटेक्ट करें हमें गारंटी के साथ।